हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम अरविंद कुमार यादव है। आप देख रहे हैं अरविंद टेक्निकल। जैसे कि 24 इंच का एलईडी टीवी है दोस्तों। ये में जो आप देख रहे हैं पिक्चर ओके है, बस इसमें साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। साउंड का ही प्रॉब्लम है। तो साउंड दोनों स्पीकर के सामने में कैमरा ले जाने की कोशिश करता हूँ, पर इसमें कोई साउंड नहीं है दोस्तों। पिक्चर ठीक है, पर एक मैं इसको वॉल्यूम बढ़ा के भी दिखाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, वॉल्यूम मैंने बढ़ाया और डीटीएच का साउंड बढ़ाया, वो भी साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो इसका मॉडल नंबर है 24MT44A। तो 90 वोल्ट पर ये एडाप्टर पर चलता है दोस्तों। तो मैं अब इसको खोल कर आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो ये मदरबोर्ड है दोस्तों। मदरबोर्ड XD का जो LG का ही जो प्रोसेसर आता है वही लगा हुआ है दोस्तों। मैं ऑडियो सेक्शन आईसी पर मैं इसलिए फोकस कर रहा हूँ कैमरा को, क्योंकि इसमें आईसी का ही प्रॉब्लम है। तो ये दोस्तों, ये डाटा शीट है। मैंने डाटा शीट इसलिए दिखाया कि इस हिसाब से मैं वोल्टेज चेक करूँगा उस सारे टेस्ट पॉइंट पर। तो यहाँ पर आना चाहिए PF पर 19 वोल्ट। तो वोल्टेज एकदम ठीक है दोस्तों। एक यहाँ पर एक और PF है, वहाँ पर वोल्टेज ठीक है दोस्तों। दोनों साइड से एक IL और दोनों साइड में स्पीकर का आवाज़ आता है, उसी वजह से ऐसा दिया है। और यहाँ पर वोल्टेज है, यहाँ पर कम है थोड़ा। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर 3.3 वोल्टेज ठीक है दोस्तों। और जो 3 डॉट है वहाँ पर 3 वोल्ट आना चाहिए दोस्तों। और 3 वोल्ट वहाँ पर नहीं है। तो उसके आगे एक जो टेस्ट पॉइंट है, जो डाटा शीट मैंने आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, जो डाटा शीट के हिसाब से वोल्टेज वहाँ पर नहीं है। देख रहे हैं आप, वहाँ पर वोल्टेज नहीं है, 0 वोल्टेज। वहाँ पर आना चाहिए 1.65 और 3.3 वोल्टेज। तो वहाँ पर नहीं आया। तो आगे मैं सारे जितने भी रेजिस्टेंस है वहाँ पर अगल बाजू में मैं आपको वोल्टेज दिखा रहा हूँ दोस्तों। पर सारे वोल्टेज सेम टू सेम है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। सिर्फ 3 डॉट पर जो है वहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो इस बोर्ड को मैं करूँगा क्या कि सबसे पहले इस आईसी को मैं रिप्लेस करूँगा। रिप्लेस कर मैं आपको दिखाऊँगा। तो इस टेस्ट पॉइंट में होता क्या है, तो इसको आईसी मैंने निकाल दिया हूँ दोस्तों। तो आईसी निकालने के बाद मैं जो 3 डॉट है वहाँ पर देखिए सिर्फ आईसी से आउटपुट है, कोई दूसरा कनेक्ट से नहीं है, आउटपुट नहीं है, सिर्फ आईसी से ही है। तो कभी कभी होता क्या दोस्तों, आईसी ठीक भी रहता है, दूसरा आईसी लगाने के बाद भी आवाज़ नहीं आता है दोस्तों। तो ये मेरे पास सेम टू सेम बोर्ड था, तो इसी में से आईसी निकाल दिया हूँ और वहाँ से मैं लगाऊंगा। थोड़ा वीडियो फास्ट कर दिया हूँ दोस्तों। तो ये मैंने इंस्टॉल कर रहा हूँ दोस्तों, पर लगाने ये मैं सेटअप कर दिया हूँ। थोड़ा टाइम लग सकता है, मैं चेक करके आपको दिखाऊंगा। साउंड आएगा तो मैं दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, साउंड नहीं आया दोस्तों। मैं तो मॉड्यूल का पिक्चर दिखा रहा हूँ, 15 वाट का है, CA 3110 है इसका मॉड्यूल का नंबर। तो इस मॉड्यूल का क्या खासियत है दोस्तों, जो मैं डायग्राम में वोल्टेज दिखा रहा हूँ दोस्तों, इसमें 8 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक आप इनपुट वोल्टेज दे सकते हैं। तो इसमें कोई अलग से बक कन्वर्टर लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा दोस्तों। ये मैं तार का सारे वायरिंग कर दिया हूँ, मैं दिखा रहा हूँ। ये जो आउटपुट, ये ऑडियो आउटपुट के लिए है जो दोस्तों। ऑडियो आउटपुट जो बोर्ड के अंदर जाएगा, मदरबोर्ड से आउटपुट जो होता है आईसी के अंदर जाता है, ऑडियो आईसी के अंदर। तो यहाँ से WH और RD, यहाँ से मैं इनपुट दोनों वायर को मैं जोड़ दिया। आपके घर में किसी के नए कदम पड़ने वाले हैं, और ये नए कदम इस हवेली का भविष्य बदल सकते हैं। तो ये कारण है आपका मीठा ना खाने का भाई साहब। आपने अपना पूरा जीवन इन लोगों के नाम कर दिया। खाने खाते